तो आज हम लोग बात करेंगे कफ के बारे में। तो खांसी होता क्या है, कैसे होता है, किन किन बीमारियों की वजह से खांसी हो सकता है, किन किन वजहों से हो सकता है, उसका डायग्नोसिस क्या होगा, उसके कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या हो सकते हैं और इसको कैसे ट्रीटमेंट इसका कैसे करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो खांसी सबसे पहले समझते हैं खांसी होता क्या है। तो खांसी हमारे बॉडी का एक नॉन नेचुरल और नॉर्मल रिस्पॉन्स होता है। कुछ जो हमारे बॉडी में इरिटेंट्स आते हैं, बाहरी पैथोजेंस आते हैं जो हमारे एयरवे और थ्रोट को इरिटेट करते हैं, उनके अगेंस्ट हमारा बॉडी एक लंग्स और ये एब्डोमेन से एयर को फोर्स के द्वारा आउट करता है, जिसको हम लोग खांसी, जिसकी वजह से खांसी आता है। इसका मतलब ये होता है कि जब हमारा ये इरिटेंट होता है तो ये स्टिमुलेट करता है नर्व को, और नर्व एक मैसेज ब्रेन को सिग्नल भेजता है कि इस जगह पे कुछ इरिटेट कर रहा है, जो पैथोजेंस या किसी भी वजह से हो सकता है। तो ब्रेन मसल को बताता है कि, और एब्डोमेन मसल को और चेस्ट मसल को एयर को बाहर पुश करके बाहर निकालने के लिए, जिससे फोर्स के साथ इरिटेंट भी बाहर आ जाता है, जिसको हम लोग खांसी बोलते हैं। तो ये जो खांसी होता है, ये जब ऑकेशनल कफ अगर हो, किसी को नॉर्मल होता है, हेल्थी पीपल्स में कभी ना कभी देखने को मिलता है। तो जब ये खांसी कुछ दिनों तक बना रहे और म्यूकस इसके साथ आए या ब्लडी म्यूकस, डिस्कलर म्यूकस, ये इंडिकेट करता है कि कुछ ज़रूर मेडिकल इमरजेंसी बॉडी में हो सकता है। तो जो एट टाइम्स जब ये बहुत फोर्सफुली किसी को खांसी आए या बहुत देर तक रहे, या खांसी होने पे बहुत दिक्कतें हो, सांस लेने में दिक्कत हो, या बहुत तेज़ी से खांसी आए या बहुत ताकत लगानी पड़े, तो ये हमारे लंग्स को इरिटेट कर सकता है, उस पर फोर्स डाल सकता है, और ये स्लीपीनेस, डिजीनेस, फेंटिंग, हेडेक, यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस, वॉमिटिंग और रिप को भी ब्लॉक कर सकता है। तो अब बात करते हैं इसके कॉजेज़ के बारे में। तो कॉजेज़ में किन किन वजहों से खांसी हो सकती है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो जो कभी कभी खांसी आता है ये नॉर्मल होता है और हर किसी को हो सकता है। अगर ये खांसी बहुत लंबे समय तक बना रहता है, इसमें बहुत ताकत लगती है या बहुत फोर्स के साथ आ रही है और बार बार हो रहा है, तो ये एक इमरजेंसी बॉडी में एक इमरजेंसी अलार्म का काम करता है। तो किन किन कॉमन जो कॉज होता है एक्यूट कफ का, तो उसमें आपको कॉमन कोल्ड हो सकता है, इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन हो सकता है, या आप किसी तरह का केमिकल्स, स्मोक या डस्ट या फॉरेन बॉडी चले जाने की वजह से आपको खांसी हो सकता है। निमोनिया की वजह से खांसी हो सकता है, वो हुफिंग कफ होता है जिसको हम लोग काली खांसी बोलते हैं, उसकी वजह से हो सकता है। जो क्रोनिक कफ की बात करते हैं, तो जो क्रोनिक बीमारियां होती है जिनकी वजह से खांसी लंबे समय तक बना रह सकता है, उसमें आपको एलर्जीज की वजह से हो सकता है। अस्थमा की बीमारियां होती है जिनको हम लोग दामा बोलते हैं, उसकी वजह से हो सकता है। ब्रोंकाइटिस की वजह से हो सकता है, जो हमारे ब्रोंकल्स या इन एयरवे में सूजन स्वेलिंग करता है, उसको ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। गैस्ट्रो ईसोफेगियल रिफ्लक्स डिजीज़ की वजह से हो सकता है। पोस्ट नसल ड्रिप की वजह से हो सकता है। और भी बहुत सारी बीमारियां होती हैं जिनकी वजह से आपको खांसी जैसी बीमारियां हो सकती हैं। तो उसके बारे में एक अलग वीडियो में करेंगे। अगर इसमें बताया जाए तो बहुत लंबा वीडियो हो सकता है। तो ट्यूबरकुलोसिस में हो सकता है आपको, और एक्यूट साइनोसाइटिस में हो सकता है, और क्रोनिक साइनोसाइटिस में सीओपीडी में हो सकता है, सिस्टिक फाइब्रोसिस में हो सकता है, इम्फाइसेमा में हो सकता है, हार्ट फेलियर में हो सकता है, लैरिंगाइटिस में हो सकता है, फेरिंगाइटिस में हो सकता है, और लंग कैंसर्स में भी हो सकता है। कुछ मेडिसिन आती हैं बीपी के लिए, जैसे एसी इनहिबिटर, उनकी वजह से हो सकता है। न्यूरोमस्कुलर डिजीज़ की वजह से हो सकता है, जिसमें अपर एयरवे और स्वेलिंग जो निगलने वाली जो मसल्स होती है वो वीक हो जाती है, उसकी वजह से हो सकता है। पल्मोनरी एम्बोलिज्म की वजह से हो सकता है, और रेस्पाइटिस सिंसाइटियल वायरस की वजह से हो सकता है, सर्कोइडोसिस की वजह से हो सकता है। इन सबों की वजह से ये बीमारियां हो सकती हैं। तो इसका जो डायग्नोसिस होता है, डायग्नोसिस में हम लोग क्या क्या कर सकते हैं। तो डायग्नोसिस के लिए हमें चेस्ट एक्सरे करना पड़ सकता है, सीटी और सीटी चेस्ट का सीटी स्कैन करना पड़ सकता है, कभी कभी एमआरआई भी करना पड़ सकता है, कभी कभी इसके लिए एयरवे को ब्रोंकोस्कोपी करना पड़ सकता है, और भी ब्लड टेस्ट में हमको सीबीसी करना पड़ सकता है। ट्यूबरकुलोसिस का जो टेस्ट होता है उसको करना पड़ सकता है। कुछ कैंसर्स के टेस्ट आते हैं उसको करना पड़ सकता है।
तो ये सब कॉमन में जो कुछ टेस्टेस हैं उनके बारे में बात हो गई। तो इसका ट्रीटमेंट हम लोग कैसे करेंगे? तो ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले इसका जो ट्रीटमेंट करना होता है ये रूल आउट करना पड़ता है कि आपको किस वजह से खांसी है या किस वजह से कफ जो हो है वो आ रहा है। उस वजह को ढूंढ कर उसका इलाज ट्रीटमेंट किया जा सकता है। तो नॉर्मली एक नॉलेज के लिए आप लोगों को बताते चले कि जो नॉर्मल जो कफ होता है, खांसी होता है, उसमें एक एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है, एंटी एलर्जिक मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है, कुछ कफ सिरप्स आते हैं उनका इस्तेमाल किया जा सकता है, और कुछ विटामिन्स आते हैं इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और आपको लाइफस्टाइल में आपको जो बचना है, अवॉइड क्या क्या करना है, तो अवॉइड में आपको कोल्ड या ठंडे चीज़ों से बचना होता है, और इसको कम करने के लिए ठंड से बचना होता है। जो अगर आप किसी विंटर वाले इलाके में रहते हैं तो वहाँ पे आपको नाक और मुंह को हमेशा ढक के रखना ठीक होता है, और कोल्ड वाटर से बचना होता है। हैवी डस्ट वाले एरिया में या स्मोकिंग अल्कोहल को ना लें, और किसी भी तरह का नशा ना करें। और अब आपको लंग से रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो में एक एक बीमारी पे वीडियो मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।